अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज क्वाड्रेंट ज्योमेट्री के नेक्स्ट लेक्चर की तरफ आए हैं लोग। आज हमारा टारगेट ये कि आज हम एक नया कॉन्सेप्ट डिस्कस करेंगे। अच्छा जी, कॉन्सेप्ट क्या है जरा समझते हैं जी। इफ ए बी एंड सी एग्जिस्ट on a same straight line, same straight line, then called collinear। ये पॉइंट हमारा अहम है आज, कोलिनियर। कैसे भाई? फॉर एग्जाम्पल वी हैव पॉइंट पी, वी हैव ए एंड वी हैव सी। अगर आपसे कहा जाए क्या ये तीनों पॉइंट्स एक लाइन पर है, आर ऑन द सेम लाइन, यदि एक लाइन पर हैं तो यस वी कॉल देम कोलिनियर। बट क्वेश्चन है, ये तो डायग्राम बनाने से पता चला मुझे, मैं कैलकुलेशन के जरिए बात कैसे साबित करूंगा कि द पॉइंट्स आर कोलिनियर? यस, वेरी सिंपल, बहुत सिंपल सा तरीका। और वो क्या है कि अगर आपने ग्रेडियंट ऑफ ए बी कैलकुलेट करा, फिर ग्रेडियंट ऑफ बी सी कैलकुलेट कर लिया, फिर ग्रेडियंट ऑफ ग्रेडियंट ऑफ ए सी कैलकुलेट कर लें जरा, और ये तीनों अगर सेम आ जाए, ये ना कि दो सेम है एक डिफरेंट है ना, अगर तीनों सेम होंगे तब तो हम कह सकते हैं यस द लाइंस आर द पॉइंट्स आर कोलिनियर, अदरवाइज हम इनको कोलिनियर नहीं कह सकते। आइए एग्जांपल देखते हैं जिसके जरिए हम प्रूफ करेंगे कि कोई से तीन पॉइंट्स कोलिनियर कैसे हो जाते हैं। आई एम गोइंग टू क्लियर द स्पॉट, आई होप आप लोग नोट कर चुके हैं, नहीं करा तो वीडियो को वापस ले आकर आप चीजें नोट कर सकते हैं। बहरहाल, शो दैट द पॉइंट्स A 7-16, B 5-11, and C 1-1 are collinear. Collinear means we have to prove that the all three points lie on the same straight line. Okay जी, अब इस मकसद के लिए हम calculate करेंगे gradient पहले line AB का। अच्छा, जरूरी नहीं पहले AB कर लें, आप कोई भी पहले calculate कर सकते हैं, but ये बात शर्त है कि calculate तीनों gradient होंगे। मैं पहले AB calculate कर लेता हूँ। AB gradient का formula y2 - y1, this is B and this is A. So 11 - 16, y2 - y1, then x2 - x1, that is 5 - 7. It is -5, it is -2, both signs are going to be cancelled, so the gradient is 5/2. Further decimal में देना, कुछ और करना जरूरी नहीं है, but fraction simplified होना चाहिए। Yes, we done so. Now, gradient of B and C. अब इन दो पॉइंट से हम ग्रेडियंट कैलकुलेट करेंगे। We have B, we have C. So y2 - y1. 1 - 11. 1 - 5.
it's going to be minus 10 and it's going to be minus 4. Simplify करेंगे, minus sign cancel हो गया, दोनों को 2 के table से cancel करेंगे, ये बचता है 5/2. Very good भाई, दो gradient तो same आ गए. अगर तीसरा भी same आ गया तो prove हो जाएगा yes, the gradient of AC. अब हम gradient of AC निकालने जा रहे हैं. This is A and this is C. Y2 minus Y1. So 1 minus 16, y2 minus y1. Now, x2 minus x1, 1 minus 7. It is minus 15, it is minus 6. Again, both minus signs are going to be cancelled. Ye dono of 3 ke table mein aate hain. 3, 5, the 15 and 3, 2, the 6. Oh, congratulations. Tino ke tino gradient same aa rahe hain. Yes. Ab hum keh sakte hain ki since gradient of AB is equal to gradient of BC is equal to gradient of AC. Chunki ye tino gradients same aa gaye hain, therefore we can verdict that A, B and C are collinear. Ab hum ye verdict de sakte hain, jaise maine pichle question mein bhi kaha tha, koi bhi baat verdict dene se pehle your evidence must be there. Pehla evidence aapne diya ki haan bhai dekhen, aap dekh sakte hain tino gradients same aa rahe hain. Yes, we can see here the three gradients are same. Lehaza, the points are collinear. Achha ji, ab log note kar chuke hain. Ab isi hawale se hum ek aur example lekar chal rahe hain, jisme hum dekhte hain collinear ke hawale se concept ko wo kaise mazid nourish karte hain. Aage dekhte hain. If point P, which is minus 4, 8, Q, which is M, 10, and R, 2, 12, these are the three points, are collinear. Agar ye tino points collinear hain, then find the value of m. Ab bataye m ki value kya hogi. Yaad rahe, hame sabit nahi karna ki ye collinear hain, means ये पहले से प्रूवन है, ये डिसाइडेड है कि ये पॉइंट्स कोलिनियर है. मींस ग्रेडियंट ऑफ पी क्यू निकाल हूं, ग्रेडियंट ऑफ क्यू आर निकालू या ग्रेडियंट ऑफ पी आर निकालू, दे आर सेम, दे आर गोइंग टू बी सेम, हमें प्रूव नहीं करना. बट इस बात को हम इस्तेमाल करेंगे अपने हक में. कैसे, आइए देखते हैं. अच्छा, अब चूंकि तीनों ग्रेडियंट सेम है, ये बात तो पता ही मुझे, मुझे जरूरत है सिर्फ और सिर्फ कोई से दो ग्रेडियंट मुझे निकालने, कोई से दो, चाहे मैं पी क्यू का ग्रेडियंट निकाल लूं, क्यू आर निकाल लूं, पी आर निकाल लूं, इट्स माय चॉइस. सो आई डिसाइड दैट आई एम गोइंग टू हैव द ग्रेडियंट ऑफ पी क्यू फर्स्ट. ठीक है जी, अगेन द फॉर्मूला सेम, दिस इज पी, दिस इज क्यू, वाई टू माइनस वाई वन, दैट इज 10 माइनस 8, फिर एक्स टू माइनस एक्स वन, एम माइनस माइनस 4, this is 2 and this is m plus 4. This is the gradient of PQ. Similarly, we calculate another gradient. We can have the gradient of QR. We can have the gradient of PR as well. Jo hamari choice ho, hum use kar sakte hain. I selected PR. Ab dekhte hain sarkar, again we have R, we have P. Y2 minus Y1.
12 minus 8. Then x2 minus x1. 2 minus minus 4. This is 4. This is 2 plus 4. This is 4. And this is 6. Further simplify again 2 ke table se, it makes 2 upon 3. Acha, ab chunke hume bataya kya hai, since P, Q, and R are collinear. हमें बताया गया है कि तीनों पॉइंट्स कोलिनियर हैं, लिहाजा ग्रेडियंट सेम होंगे. तो ग्रेडियंट ऑफ पी क्यू हमने निकाला था 2 अपॉन एम प्लस 4, इसका ग्रेडियंट आया है 2 अपॉन 3. अच्छा जी, अब एक क्वेश्चन बन चुकी, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, यानी 3 जाके मल्टीप्लाई होगा 2 के साथ, ये हो गया 6, और ये एम प्लस 4 चला गया 2 के पास. Let's open the brackets. This is 6. This is 2m plus 8. Ye 8 chala jayega 6 ke paas. To sarkar ye ban jayega 6 minus 8 is equal to 2m. This is minus 2 and this is 2m. 2 ko hatana hai yahan se, 2 ya multiply kara, idhar agar divide karega to minus 2 upon 2 is equal to m. Thus the value of m will be minus 1. Ye humse pucha tha m ki value, and we finally able to find the value of m. हमने देखा, हमने कोलिनियर के कॉन्सेप्ट को किस तरह से इस्तेमाल किया. इस बात से बिल्कुल मुतमईन हो जाएं कि आप पी क्यू के बजाय क्यू आर लिख लें, पी आर की जगह पी क्यू आ जाए, कोई भी दो ग्रेडियंट पिक कर लीजिए, जो रिजल्ट विल बी सेम. आप चाहें तो घर बैठ करके इस वीडियो को पॉज करके आप तीसरे ग्रेडियंट को निकाल के सॉल्व कीजिए, एंड यू विल गेट द सेम रिजल्ट. और अगर नहीं आ रहा सरकार, तो इट मीन्स यू आर रॉन्ग, बिकॉज माई क्वेश्चन हैज बीन चेक्ड थॉरली. ये अच्छी तरह चेक हुआ है, मैं इसमें ये नहीं कह सकता कि ये क्वेश्चन गलत है. ठीक है, तो आपने कैलकुलेशन जरूर चेक कर लिया. बहरहाल, थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो. अल्लाह हाफिज़.